अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद कर सब ठीक ठाक फिट फाट होंगे जी। आज का व्लॉग है। आज हम रैबिट का घर बनाएंगे ठीक तरह से। आगे मैं घर जाके दिखाता हूँ कि रैबिट ने ना खोद खोद के मिट्टी कितने बड़े खुडे पा दिए हैं। इसकी वजह से ना हम लेने आए हैं मिट्टी। तो जो जल्दी मिट्टी लेके जाते हैं, फिर रैबिट का घर तैयार करते हैं। मिट्टी लेना है और रेडी ते कई अरे क्या चलो रेडी चाहिए ना, खोती रेडी च नहीं सही, एक रेडी लेके जानी है थोड़ी कि जगह। चलो फिर लैक चले शीशे दी हूँ मिट्टी खोतरदा पे बरीक बरीक मिट्टी लैके जानी है ना। घाह बना जो उत्ते पाई होंगी, चलो फिर ढेले भी सही उत्ते पानी लिंबना है। अबू सार रेड़ी च पान लग पे मिट्टी आखिर बरीक मिट्टी उस पास मोटी ही बरीक वाले पास आए जी। मिट्टी लोड हो गई है, अबू साने घर छड़ी लोड। सानू खबर लभी है कि साढ़े पिंड सूई है कुत्ती। जुदी कोई पहला कुत्ती सूंदी ही ना, अस बच्चा चलाई जन्ने हैं कोई भावें चवल शवल होंदा है। हूँ साढ़े ओडी खबर आई है कि कुत्ती है, क्या चलो बच्चे भी हेके ने नाल तुहानू विखाने असीं उत्थे रख आए ते चले ना। और जेह्ड़ी च बस समझ लो थोड़े क दूर ने वेखा के विखाने तुहानू कुत्ती जिहदे बच्चे ने। माशाल्लाह माशाल्लाह। पुत्र किन्ने बच्चे तू वेखी क्या पहला में? नहीं वेखे वेख ते तेरे नाल ये ओए चेक करो जी, चेक करो कुत्ते दे बच्चे। गुजारे ने बाहर काट हैं तकलीफ हो जाता। चेक करो जी किन्ने ने, वो किन्ने बड़े ने, वेखो जी वेखो। छोटे ने हई अक्खां नहीं खुली, पता नहीं लगता केड़ा कुत्ता चंगा ते केड़ा कुत्ता चवा। चलो अक्खां खुलणगियां फिर तुहानू खावांगे। ते कम से कम कोई 8-9 बच्चे ने कुत्ती दे। अरे इत्थे पहला शेर दा नहीं हुंदा? शेर दा कित्थों हुंदा है? इत्थे हुंदा है पहला खुडा होवे। हां घोड़ इंदी ही घो। हां ते इत्थे कुत्ते ने बच्चे दे ने ठाहड़ी अगे ला के। हैं हां क्या बात है। चेक करो कित केड़े पासे आ गया बच्चे दी। चेक करो कितनी दूर है। आया मिट्टी लैन चो खरगोशा वासना थोड़ा स्टाला भी लाई जाने उन्होंने पावा छावांगे। स्टाला कोई नहीं, बस थोड़ा जा लैके जाना आप इत्थों लाई जाने ए वे ते अबूदार पाला ही थोड़ा करा ला, थोड़ा चलो थोड़ा कर ले ला खरगोशा जोगा। बस कर ऐ नहीं खांदे नहीं ओए ओए अब बस कर देख के बंदे लो बड़ा पड़ा ही हैं। चार रहमत डाउन बहुत खतरी बहुत खतरी। असि स्टाला भी ले लिया अपना स्टाला कोई नहीं, थोड़ा स्टाला ले लेने बरकत पैंदी झोली दा लैके जाई बड़े होणगे वेखे खरगोश। थोड़ा जिद्द भी लब्भी थोड़ा स्टाला लैके खरगोश पा रिया। मिट्टी लैन आए हाँ तो मैं चलो यार खरगोश जोगी स्टाला भी लाई पीछे वेख के मिट्टी वाले भी फड़ लेने फड़ना नहीं। मिट्टी वाला कुछ नहीं कहंदा ते स्टाले वाले फड़ रहा उन्हें भी फड़ना नहीं मिट्टी वाला कुछ नहीं कहंदा। स्टाले वाले ध्यान शाने अब ज्यादा चादर फाड़ ली तो बुदा करदा पे ड्राइवरी मेरे को ड्राइवरी हुंदी नहीं करदा पे ड्राइवरी मिट्टी लेके जान दे रोटी नहीं खादी चुकाड़े हैं खत्म ओ जी। असी ना करन लगे प्रैंक। ये देखो फिनियर साहब आज जान करांगे प्रैंक। वेने हम केड़ा बच्चा बड़ा डरदा बुदा ने मुन्ने ने भी करना है। मेरे मोहल्ले वाले में शागिर्द ने मेरे में पाले ने ठीक है शागिर्द ना नहीं डरना यार डराएंगे हैं बच्चा डराने हैं नाल प्रैंक करने वहां साहब सच्ची मुच्ची सप लगदा। चलो छोटने मैंने केड़ा डरदा सही तरह डराने ठीक है स्टार्ट करनी जे जाना ही उन्हां दे घर ठीक है छे करांगे स्नेक प्रैंक। वेने हम को हां जलेगा उस सप बनेगा बड़े ना गिन तू जान डराना बस ठीक है। वेने के सही डर वेखी दे सही थोड़ा पुछ छनिया आज इधर फिरदे रहंदे ने ते आज जान लभदा कोई नहीं पिया इन्ना के सोटा भगतां की कर दियां। ओए अब जोड़ा तो डरिया ही नहीं ना घर हूं नहीं ना डरना वो खाई होंगियां जी। ओ जी प्रोग्राम मर गया अब उधर बंदा बंदा ही कोई लभदा पिया। चलो फिर खरगोशा का घर जाके कहानी करते हैं। बड़े कौन बड़े भाई स्टाला इन्ना नू प्रैंक करन लगे हैं बंदा तो कोई लब्भा नहीं। चलो तुहानू दसने हैं कि क्यों मिट्टी सुट्टी है। मिट्टी खुडे दे कोल ही सुट्टी है क्योंकि कहानी करनी है फिर इसी चुकना इत्थे लावांगे। देखो किन्नियां इट्टां रखियां मैं तो बड़े सिस्टम लेई ना किते सही होई है। हूँ पता क्या ना इहदे अग्गे ना ए लाना ए
तुहानूं विखाने अपना करके। चलो जी खरगोश किन्नी छेती बाहर आउन लगे ए वेखो ए क्यों वेखो ए चेक करो इन्होंने मिट्टी खोतर खोतर के ना किड्डा खुड्डा बना छड़िया है एदी वजह तो ना इत्थे मिट्टी लावांगे सारी ते फिर लिंबांगे इनू सारा उत्तों चलाइयो बाहर आओ वेखो बाहर आन लगे कहते भुख लगी है चेक करो सामने वेखो खोतर खोतर के ना जगह सारा ना खुड्डा खराब कर छड़िया ओ वेखो सारी मिट्टी उन्हें पुट छड़ी ते राती ना लै गए खरगोश ओ ना खरगोशा की गलती खोतर के ना बाहर रात नू आए ने ते बिल्ली चुक के लै गए बिल्ली अंदर नहीं बड़ी ते इस वजह से ना मैं मिट्टी सुटी मैं चलो मिट्टी सुट के ना लिंब लुंब के सामने डोलनी रख के ना ते फिर बनावांगे फिर नहीं बाहर निकल खांदे के इंजने स्टाला भी हरा बड़ा सारा स्टाल लिया के पाना वा ते फिर भी वेखो सारा खोतर छड़िया इन्होंने घर अपना माशाल्लाह किड्डा सोहना स्टाल है खाने भुख लगी है ना देखो मुंह किड्डा सोहना मार दिया हैं ओ फरीदा नहीं हो इन्होंने बड़े नरम होंदे नहीं मर जांदे बड़ी छेती ओ एक बिल्ली लै गई मैनू इन्ना दुख लगा सकूं ओ बड़े नौंदरे मारदे नी ए वेखो ए चेक करो मैंने नौंदरे मारे खरगोश ने यार तू डरा के अंदर वाच लेना बुजार यार ते ओ शावां भी फड़ फड़ियां ने की तू वेख के डरे तू डरा के अंदर वाच लेना और चेक करो जी अंदर वाड़ के मैं आपको डरा रहे ने आज छोटा सा लोग यकीन पसंद आएगा लाइक करो शेयर करो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो अल्लाह हाफिज।